নহে শত শব্দ নিশানি রাধা স্বামী নাম কি মহি মহিমা শুনাই বিরহ অনুরাগ যোগাও কে ঘর পৌঁছু ভাই সাধ সঙ্গ কর সার রস মনে পিয়াও গাই প্রেম লগা গুরু চরণ মে মন সন্তন আয়ে তর পৌঁছে বেকুল রহ কাছে ভি অগর যাই ঘর্ষণ রস নিত নিত রহ রহে মন ধীর হায় সোড়াত চরে আকাশ মে কর শব্দ বিলাস ধাম ধাম রাখত চুরে পাবিনী জিগর বাস হে আশ্বামীর মন বসে রহে চিতায় উদাস বিনয় শুনো গের পাগর জিজ চরণ নিবাস তুম বিন কই সমরত নহি যস মাগো দান প্রেম দাও বরুখা কর বল অমৃত খান দীন দয়াল দয়াও কর মেরে সমরত স্বামী সুকর করু গাওত রহ নিত রাধা স্বামী তুম বিন কই সমরত নহি যস মাগো দান প্রেম দাও বরুখা কর বল অমৃত খান দীন দয়াল দয়াও কর মেরে সমরত স্বামী সুকর করু গাওত রহ নিত রাধা স্বামী সুকর করু গাওত রহ নিত রাধা স্বামী বার বার কর জোর কর সবি নাই কর উপকার সাধু সঙ্গ মহিদেবনি তো পরম গুরু দাতা কৃপা সিন্ধু সমর্থ পুরুষ আদি অনাদি অপার রাধা স্বামী পরম পিতো মে তুমি সদায় ভর বার বার বল যাও তন মনোহর চরণ পর কাম খুলে মাগাও মেহর করি যশ কৃপা করো ধন্য ধন্য গুরুদেব দয়া সিন্ধু পুরাণ ধনী নীত করু তুম সেব অচল ভক্তি মহিদেব প্রভু দীনায় দীনায় নাথ হাত কো হাত মহান করো অব রাখো নিত সাথ দীন দয়াল কৃপা নিধি কাম ক্রোধ মদ লোভ সব বিধি অবগুণ হার মায় প্রভু রাখো মেরে রাজো গঙ্গারে অব মায় পরা রাধা স্বামী গুরু সমরত তুম মিনে আওরণ দূসরা অব করো দয়া পড়ত কসো তুঙ্গারে তিবিলম্বক দয়া করো মেরে সায়া দেব প্রেম খিরা দুঃখ সুখ কুছ বাপে নহে ছোটে সব উদ্বার দয়া করো মেরে সায়া দেব প্রেম খিরা দুঃখ সুখ কুছ বাপে নহে ছোটে সব উদ্বার বার বার কর জোর কর সবি নাই করো উপকার সাধু সঙ্গ মহিদেবনি তো পরম গুরু দাতা সাধু সঙ্গ মহিদেবনি তো পরম পিতারি দাতা গুরু ব্রহ্ম গুরু বিষ্ণু গুরু দেব মহেশ্বর গুরুরেব পরম ব্রহ্ম লক্ষ্ম শ্রী গুরুবৈ নমঃ अखण्डमण्डलाकारभक्तङ्गेन जराचरं तत्पदङ्गदर्शितङ्गेन तस्मै श्रीगुरुवै नमः अज्ञानोदीमिरन्धेश्व ज्ञानं शलाकय चक्षुरुन्मिलितङ्गेन तस्मै श्रीगुरुवै नमः सावरण्यङ्गमङ्गमव्याप्तङ्गेन विस्मं जराचरं तत्पदङ्गदर्शितङ्गेन तस्मै श्रीगुरुवै नमः ছিদ্র বেনা পরিব্যাপ্তং তৈলোক্তং চরাচরং
तत्पदंगदर्शितंगेनादस्मै श्रीगुरवे नमः नागुरुरधिकं नागुरुरधिकं तपः तत्त्वज्ञानोद्भवनास्ति तस्मै श्रीगुरवे नमः मन्नाथो श्रीजगन्नाथो मद्गुरु श्रीजगद्गुरु मदात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरुराधिरणादिश्य गुरुपरमदैवतम् गुरुर्परतरन्नास्ति तस्मै श्रीगुरवे नमः ब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं नन्दातीतं गगनसदृशं दत्तमशादिलक्ष्यम् एकं वृत्तं विमलं शरं सर्वाधिसाक्षिभूतं भवादीतं त्रिगुणाधीतं सदिगुरुं तं नमामि सदिगुरुं तं नमामि सदिगुरुं तं नमामि। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। राधे गोविंद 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 बोले सदा ठाकुरे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। छारो रे मन कपड़े चातुरे बदने बोलो हरि हरि। हरि नाम परम ब्रह्म जीवे माया धर्म गो कर्म। छारो रे जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। छारो रे मन भवेरो आशा अजपनामी करो रे। राधे गोविंद नाम जी बदने लोई नयन रे सदा भासु रे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। राधे गोविंद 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 बोले सदा ठाकुरे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। छारो रे मन कपड़े चादोरे बदने बोलो हरि हरि। हरि बोल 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 हरि बोल। हरि नाम परम ब्रह्म जीवेरो माया धर्म गो कर्म। छारो रे जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। छारो रे मन भवेरो आशा अजपनामे करो रे। राधा बोल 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 राधा बोल। राधे गोविंद राम वदने रोये नयन सदा वासुरे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। राधे गोविंद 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 बोले सदा ठाकुरे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो रे। जय राधे राधे कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद बोलो। जय गुरु। नाउ 2 मिनट्स नाम ध्यान।
पल्लास का है ग्रुप में, पिंटू दा? है तो पलाश द है। ओके, सत्यन सरन बंगाली पाठ करी वे पलास दा इंग्लिश सुमित हल्दार दा। पिंटू दा पलाश दा नहीं है, सुमित दा भी नहीं है। आई थिंक पलाश दा लैपटॉप। ज्वाइन किए, ज्वाइन किए पलाश दा, ज्वाइन किए। জয় গুরু দাদা। হ্যাঁ জয় গুরু, জয় গুরু। এখন কি পড়া যাবে, পড়বো? হ্যাঁ পড়েন পড়েন। সবাইকে জয় গুরু। শ্রী শ্রী ঠাকুরের শ্রীহস্ত লিখিত সত্যানুসরণ গ্রন্থ থেকে পাঠ। অর্থমান যশ ইত্যাদি পাওয়ার আশায় আমাকে ঠাকুর সাজিয়ে ভক্ত হয়েও না। সাবধান হও, ঠকবে। তোমার ঠাকুরত্ব না জাগলে কেহ তোমার কেন্দ্র নয়, ঠাকুর নয়, পাখি দিলেই পেতে হবে তা। সর্বপ্রথম আমাদের দুর্বলতার বিরুদ্ধে যুদ্ধ করতে হবে, সাহসী হতে হবে, বীর হতে হবে। পাপের জ্বলন্ত প্রতিমূর্তি ওই দুর্বলতা, তারাও যত শীঘ্র পারো। ওই রক্ত শোষণকারী অবসাদ উৎপাদক ভাম্পিয়ার খেয়ে, ভাম্পিয়ার এক জাতীয় ভাদুর, ইহার নির্বিধান্তে ঘুমন্ত জীব জন্তুর রক্ত শোষণ করিয়া থাকে। স্মরণ করো তুমি সাহসী, স্মরণ করো তুমি শক্তির তনয়, স্মরণ করো তুমি পরম পিতার সন্তান। আগে সাহসী হও, অকপট হও, তবেই জানা যাবে তোমার ধর্মরাজ্যে ঢুকবার অধিকার জন্মেছে। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। সুমিত দা, না বিশ্বরঞ্জন দা, 1 মিনিট, আমি সুমিত দাকে কল করেছিলাম, উনি আসলে বাইরে আছেন, বলল যে আমি তো এই মুহূর্তে পড়তে পারবো না, তা আমি এখন বিজন দাকে পাঠিয়েছি, আপনি দেখেন বিজন দাকে বলেন। বিজন দা হ্যাঁ বিজন দা ইংলিশ আছেন। ভার্সন পড়ো। হ্যাঁ হ্যাঁ বলেন। বিজন দা মেসেজটা দেখেন। আমার ওই নাম্বারে দিয়েছো না? হ্যাঁ 9 4 5। হ্যাঁ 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 না না না, এই 6 2 4। First of all, we must wage our war on weakness. We must be bold and brave, for weakness is sin incarnate. Drive it away at once, this depressing, blood-sucking vampire. Say you are bold, the offspring of might. Believe you are a son of Father, the Supreme. Before all else, be daring, be sincere. Then it is clear you have the right to enter kingdom of heaven. जैसे हम लोग जानते हैं कि इस महीना ठाकुर जी का भाद्र सत्संग गोइंग ऑन, दिस इज द थर्ड वीकेंड वी आर सेलिब्रेटिंग इन सिंगापुर। ओनली वी सेलिब्रेट वीकेंड सैटरडे संडे। हमारे साथ आज जुड़े हुए हैं ओडिशा से, अगरतला से कुछ गुरु भाई, ओडिशा से दीप्त सुंदर महांती भाई, अगरतला से श्री रणेंद्र भौमिक भाई दादा, वो अभी भजन शुरू करेंगे। दीप्त सुंदर महांती दा पहले करेंगे। जय गुरु। जय गुरु। प्रिय परम मम प्रभु पुरुषोत्तम, दीन बंधु प्रभु जय हे।
করুণা খন উজ্জ্বল আয়নন অন্ধকার করে বিলয় হে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে প্রিয় পরম মম প্রভু পুরুষোত্তম দীন বন্ধু প্রভু জয় হে তব করুণা ঘন উজ্জ্বল আনন অন্ধকার করে বিলয় হে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে শুনিল নব হর নয়ন মনোহর করুণা দ্যোতিময় জ্বলিছে সকল ক্লেশতা সর্ব পাপ ত্রাস সকল ক্লেশতাপ সর্ব পাপ ত্রাস নিমেষে বিদূরিত করেছে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে অয়ুত তপন ধন ঝনক নিদারুন অরূপ বরতন ঘিরিজে ধীর গম্ভীর ভুবন আশ্রয় ধীর গম্ভীর ভুবন আশ্রয় জীব জগত সদা তরিছে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে দেবগণ বন্দিত চরণ অনিন্দিত সমাশ্রুত সবে হরষে ভব ভয় করে দূর প্রীতি ভরপুর ভব ভয় করে দূর প্রীতি ভরপুর স্নিগ্ধ প্রেম সুধা বরষে তুমি কৃপাল তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে
বিপদ বিতারণ জরা মরণ আদি ব্যাধি ভয় নাশে বিপদ বিতারণ জরা মরণ আদি ব্যাধি ভয় নাশে প্রণতি চরণে সতত থাকো মনে প্রণতি চরণে সতত থাকো মনে ভক্তি প্রেম দাও নিরাশে তুমি কৃপা তুমি দয়াল তুমি ত্রাতা বিপুল বিশালো হে প্রিয় পরম মম প্রভু পুরুষোত্তম দীন বন্ধু প্রভু জয় হে তব করুণা ঘন উজ্জ্বল আলোন অন্ধকার করে বিলয় হে তুমি কৃপা তুমি দয়া তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে তুমি কৃপা তুমি দয়া তুমি ত্রাতা বিপুল বিশাল হে জয় গুরু জয় গুরু দা বহুত বড়িয়া আই ওয়ান মোর সং জয় দাদা ঠিক ভবসাগরে কে পার চলো মনে রে পার লগাইয়া সাথ গুরু তো ডর কাহে কো অবরি ভব সাগর কে পার চলো মনরে ভব সাগর কে পার চলো মনরে পার লগাইয়া সাথ গুরু তো ডর কাহে কো অবরি ভব সাগর কে পার চলো মনরে ভব সাগর কে পার চলো মনরে সকল তীরথ কা পুণ্য সমায়া চার ধাম উন চরণ মে পায়া সকল তীরথ কা পুণ্য সমায়া চার ধাম উন চরণ মে পায়া পথ
पिता उदाहरण जग करता वो फिर क्यों सोच मरी बब सागर के पार चलो मनरी गम गनि धनि धनि बब सागर के पार चलो संकट कठिन समय जो भी आए हाथ थाम तो है पथ दिखलाए संकट कठिन समय जो भी आए हाथ थाम तो है पथ दिखलाए गुरु समदर्शी गुरु करुणा कर खेबटिया नाम धरी बब सागर के पार चलो मन रे बब सागर के पार चलो मन रे सदगुरु नाम अनंत अपारा वेद न जाने को ये जग सारा सदगुरु नाम अनंत अपारा वेद न जाने को ये जग सारा सदगुरु नाम अनंत अपारा वेद न जाने को ये जग सारा जपत मिटे अज्ञान मेरे शब नित बजो निश दिन री बब सागर के पार चलो मन रे गम गनि सा बब सागर के पार चलो मन रे बब सागर के पार चलो मन रे पार चलो मन रे पार चलो मन रे जय गुरु भाई बहुत बढ़िया लग रहा गीता गीता बड़ी बहुत बढ़िया दोनों गाना बहुत अच्छा है अभी हमारे साथ अगरतला से रणेंद्र नाथ भौमिक दादा है वो भी एक गाना गाएंगे जय गुरु
হ্যাঁ শোনা যাচ্ছে। প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, বিশ্ব কারণ হে পুরুষোত্তম, বিশ্ব কারণ হে পুরুষোত্তম, জীবন বিভব বিভূতি প্রেমী নারায়ণ, বিভব বিভূতি প্রেমী নারায়ণ, ঠাকুর প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, সুশোভিত আভামণ্ডিত, নিধ সুশোভিত আভামণ্ডিত, বিগত মুখের ভুবনবন্দিত, সর্বপরিপূরণে লোক বর্ধনে, সর্বপরিপূরণে লোক বর্ধনে, প্রভু বরিষ্ঠ অধিকারী, মঙ্গল সুন্দর পৃষ্ঠ শুভকর করুণা বিগলিত শুভদান্তর, মঙ্গল সুন্দর পৃষ্ঠ শুভকর করুণা বিগলিত শুভদান্তর, ধৃতি কৃতি পোষণী ও ধৃতি কৃতি পোষণী, ধৃতি কৃতি পোষণী, ভীতি কৃতি পোষণী, ভীতি কৃতি পোষণী, ভীতি কৃতি পোষণী, শাশ্বত দীপনি আদর্শ ধর্ম আচারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, প্রভু অবতারী, দুঃখ বেদন শোক তপ হরণ, দুঃখ বেদন শোক তপ হরণ, মুক্তি বিধায়ক পরম শরণ, মুক্তি বিধায়ক পরম শরণ, সর্ব পরিপালনী কাল বিনাশিনী, সর্ব পরিপালনী কাল বিনাশিনী, সর্ব পরিপালনী কাল বিনাশিনী, ত্রিভুবন সত্তাধারী, দীন দয়াময়া নাথ আশ্রয় চরণ প্রান্ত মে দুরিত সর্বভয় দীন দয়াময়া নাথ আশ্রয় চরণ প্রান্ত মে দুরিত সর্বভয় জীবন স্বামী, প্রভু জীবন স্বামী, প্রভু জীবন স্বামী, প্রভু জীবন স্বামী, জীবন স্বামী,
प्रभु प्रणमामि सद्गुरु प्राण विहारी प्रभु अवतारी प्रभु अवतारी प्रभु अवतारी प्रभु प्रभु अवतारी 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 प्रभु प्रभु अवतारी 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 जय गुरु जय गुरु। बहुत अच्छा गाना है। हमारे साथ आप रुकिए, हम आपको और एक गाना आप गाएंगे बेसिकली आफ्टर आवर आलोचना। अभी हमारे साथ आलोचना करेंगे भुवनेश्वर से अभय परिडा भाई। अभय भाई जय गुरु। हेलो अभय भाई, म्यूट है। गोलक गोलक था कुमाई जय गुरु। अब भाई आपन किछ कोन ठाकुर जय गुरु जय गुरु। मते परे मते कहिया को पड़िबो हां आपन ही कहिया। हेलो पिंटू भाई, पिंटू भाई, पिंटू भाई, पिंटू भाई जय गुरु जय गुरु जय गुरु जय गुरु जय गुरु। शुभजी तो शुभजी हां आ गया आ गया। ओ गोले को शुभजी आ गया। ओ कौन मु कहबी ओडिया अल्प कोजी से बैद्यनाथ भाई मते से नई की ठेली दला ओडिया करी छी। वंदे लोक तिलकम सततत्व वार्ता विभीषण अमर कृष्णारण पवद्ध लोक जीवनम पणय पवद्ध जागदीपनम वंदे जीवनम जीवनम सत्पुरुषोत्तमामी सत्पुरुषोत्तमामी परम ब्रह्मय युग पुरुषोत्तम श्री ठाकुर परमाराध्या जगत जनन श्री बड़मा परम पूजस्पाद युगाचार्य देव श्री बड़दा आचार्य देव श्री दादा वायदा समस्त चरण में मोर अभूष्ट प्रणाम। आज जो सिंगापुर रे श्री ठाकुर सत्संग होउची सिंगापुर भितर ये जो केते जन गुरु भाई माने विजन भाई बापा आम जो जाइलु ये समय ये वयस्क लोक कि केते जन पिला लगे माने जो आपण माने सिंगापुर जो सत्संग करुछंदी गोटे सत्संगर आमर ए गोलेक भाई कहीदेला गोलेक आम अटेंड करथिलु सेठी बैद्यनाथ भाई देखिकी जे गोटे कहीदेला किंतु मु वक्ता नुहे एवं आमे हेलु लेबर ये जहा हेइछि श्री श्री दादा एवं बायदांग दया एवं तांग इयेरे एवं श्री श्री बड़दांगर दया आदर्श रे आम माने समस्ते ए सिंगापुर जो भाई माने रहउछन्ति दीर्घ छाला आम जो माने सब ये हिसाब से रहीचे ये जो लॉकडाउन ये जो कोरोना ये कोरोना आम को एभली भाव में दया करोना काली से पिंटू भाई जे कि त्रिपुरार आम बस सब कथा बार्ता से जहर दायज होलु ये कोरोना आम को दया करें सिंगापुर जे जाइलु कि सिंगापुर सत्संग अटेंड करवा भाद्र मसरे के संभव नाला किंतु श्री श्री ठाकुर इच्छा श्री श्री ठाकुर आदेश भल पाया भितर दे आम मान से जगत रे गुरु कृपा नहले कौन सी कार्य सफल हुए ना कारण गुरु गुरु मंगलमय जन्म सिद्ध सर्वदा अवतार पुरुष तीन देवता जोड़े ही दिने पारे ना
ये ये युगर पुरुषोत्तम पारे धर्म आचरण करी एवं ये युगरे आम मैंने देखुचे लीला पुरुषोत्तम श्रीकृष्ण जन्ममास युग पुरुषोत्तम श्री श्री ठाकुर अन्य समय विभिन्न जिनस होता ठाकुर ये युगरे आम मान को जो अन्य समय जे कि श्री श्री ठाकुर माने राम कृष्ण बुद्ध जीशु मोहम्मद समस्ते जे पापी की विनाश करी जे पाप को त्राण करिया जे पापी की विनाश करिया बसले तो ये युग ठाकुर पुरुषोत्तम जे कि आसी एकमात्र जे पाप को ताने पापी की त्राण करिया जे जे पापी त्राण करी से धर्म बाटरे नवापी कि आम मैंने समस्ते से भाव आज जो ठाकुर को धरीचे आमर कि कौन के भूल त्रुटि भितर श्री श्री ठाकुर श्री श्री ठाकुर आम मान भितर किए देखीचे न देखीचे लीला ये युगर ये पुरुषोत्तम ये से जो आचार्य देव श्री श्री बड़दा आचार्य देव श्री श्री दादा भितर से लीला करीला को आम मैंने ये भाव जी जो अच्छे समग्र पृथ्वी सहित जो जोग युक्त से दिन श्री श्री ठाकुर जो कही जिते अच्छी नगरादि धाम सर्वद प्रचार हम यही सत्यनाम ये सत्यनाम को लेकर जो मैंने सिंगापुर गोटे रोचे जो मैंने सब बाहर रोते श्री श्री ठाकुर जो नियम कानून एवं श्री श्री ठाकुर शहे वर्ष पूर्व कही अख्यात पल्ली जे कि से पावना हिमायतपुर सही कथा जमी दासी कथा बासी हेले हम आज से कथा श्री श्री ठाकुर कथा को आज जे कि समग्र पृथ्वी समर्थन कला जोटा श्री श्री ठाकुर सुस्तिनी सदाचार जो श्री श्री बड़दा कही बहुवाणी भितर ठाकुर उषाय निशाय मंत्र साधन चला फेराए जप यथा समय इष्ट निर्देश मूर्त कराए तप एवं माछ मांस खासनार पियाज रसुण माधव छाट एवं ये भीतर दे एवं जो पंच सुस्तनी भावा बोला करा जजन माने भाविबा जाजन माने अन्य को कहिबा इष्टवृत्ति माने तांकु दबा तांको पे करिबा एई जिनिसटा भीतर देकरी आम ठाकुर जो सहज भाव रे ये करि देले ए महामारी करुणा रे अन्य माने जो डिप्रेशन रे अछंती किंतु श्री श्री ठाकुर इच्छा को एवं परम पूज्य दादा बायदा आम मान भितर ये कर गले ये ऑनलाइन सत्संग माध्यम रे आम मान समस्ते एकजुट हो भाव से मनोबल को बढ़ई एवं से जो ठाकुर यही कही शिव रूपे पिता को तुम्हें नित्य कर नमस्कार जो माने बाबा एवं माँ को प्रणाम करती कथा मानती चलती एवं से ही सब जिन पाती से ही आदर्श परिवार कथा श्री ठाकुर कही जे कि श्री श्री ठाकुर कौन सी जिनस छाड़िया कही ना से भाई मान भाई माँ मान भितर समस्त भितर श्री श्री ठाकुर से आमरी ग्रंथी ये पूरेई आम मान समस्ते श्री श्री ठाकुर को लेकर आम ये भितर चलवा करवा बोलवा आम मान समस्त आम मान समस्ते श्री ठाकुर इच्छा कमी पूरण करवा इच्छा को पूरण करने इच्छा श्री श्री ठाकुर जे युगर युग पुरुषोत्तम से जो आम से जाजन करवा समस्त कहवा भावा श्री ठाकुर जो कही तुम कथा शुणु न शुणु जे आम देखिले से आम बेंगलोर जी विवेकानंद जाए आमेरिका ये कले आम मान समस्ते श्री श्री ठाकुर चाहते ये प्रति मानते कच्चु गच भले विवेकानंद सृष्टि करने श्री श्री ठाकुर कहते तुम भितर ठाकुर तो जग्रत हेले जाकि तुम भितर से ठाकुर को आपण मैंने सिंगापुर तो श्री ठाकुर कौन ये कही पारे तो आपण मान चलनी चरित्र आचार व्यवहार एभली हम जे जोटा को देखिकी अन्य मैंने बुझे जमती से जन दीक्षा नापी से आमर इठू भी विजन भाई आणकि आसते सिंगापुर रु जो मलेशिया रो एवं से ये है जो आमर ये मंदिर माने जो केन्द्र टा से केन्द्र उद्बोधन से मैंने आमर कथा शुणी आमर ये शुणी आमर आचार व्यवहार कथा चालीचलन जोटा श्री श्री ठाकुर कही से ननिदा आम सत्संग सेक्रेटरी पूर्वतन सेक्रेटरी से कही श्री श्री ठाकुर ये भल कथा जड़े लोक ये जो घी देला भितर से घीटा गोटे खराब घीटा देकर से पैसा नहीं गला भलटा सुंगे खराब टा कर समस्ते ये भल कथा जाणीचे ठाकुर
ଭଲ କଥା କହିବା, ଭଲ କଥା କରିବା ଏବଂ ଭଲ କଥା ଭାବିବା, ଏବଂ ଆମକୁ ଯେମିତି ଆମମାନେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଆମର ସହିତ ଇଏ କରିବାକୁ ପଡିବ, ଏବଂ ଆମକୁ ସେ କଷ୍ଟ ହେଲେ ଏଇ ମହାମାରୀ କରୋନା ଭିତରେ ଆମମାନେ ଯିଏକି ସେଇ ଫୋନ ମାଧ୍ୟମରେ ଯାଜନ କରି ତାପରେ ସେଇ ଠାକୁରଙ୍କର ଲିଟରେଚର ବହି ଯୋଉଟା ଶ୍ରୀ ଦାଦା ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଏବଂ ସେ ଦୀକ୍ଷାର ଜିନିଷଟା ବଢେଇବା ଏବଂ ଅନ୍ୟକୁ ଇଏ କରେଇବା, ଏବଂ ଆମମାନଙ୍କ ଭିତରେ ପରସ୍ପର ସ୍ନେହ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଭଲ ପାଇବା, ଯୋଉଟା ଶ୍ରୀ ଠାକୁର କହିଥିଲେ ଅନ୍ୟକୁ ଯେତେ କରିବି ବଡ ତେତେ ହିଁ ବଡ, ହବୁରେ ତୁଇ ବଡ ହବାର ଗୋଟିଏ ପଥ ତା ଛଡା ଦୁଇଟି ନାହିଁ, ଏବଂ ସେ ଅନ୍ୟକୁ ବଡ କରିବାକୁ ପଡିବ, ଏବଂ ଯୋଉଠି ଯୋଉମାନେ ଯାହାଙ୍କ ପାଖରେ ଠାକୁର ଅଛନ୍ତି ତା ପାଖରେ ସବୁ ଅଛି, ଏବଂ ଯିଏ ଠାକୁରକୁ ଯେଉଁ କହିଛନ୍ତି ଯିଏ ଦଶଟାକୁ ଭଲ ପାଏ ଏବଂ ସେ ତା ପାଇଁ ଭଲ ପାଏ, ଯିଏ ଏକୁ ଭଲ ପାଏ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ପାଏ, ଏବଂ ଯିଏ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇଲା ସେଇ ଭଲ ପାଇବା ମାଧ୍ୟମରେ ସେ ତା ବାପାଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇପାରିବ, ତା ମାଆଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇପାରିବ, ତା ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଭଲ ପାଇପାରିବ, ପୁଅକୁ ଭଲ ପାଇପାରିବ, ପଢା ପଢିଶୀ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇବାକୁ ପଡିବ, କାରଣ ଠାକୁର ମୋର କହିଛନ୍ତି ଏଇଆ, ଏବଂ ଠାକୁର ଯେତେବେଳେ ମୋତେ ଏଇ କଥା କହିଛନ୍ତି ଏଇଟା ହିଁ ମୁଁ କରିବି, ଏଇଟା ହିଁ ମୁଁ ଚାଲିବି, ତା ଛଡା ଆମର ଉପାୟ ନାହିଁ, ଏବଂ ଠାକୁର ଯେଉଁ ଆମ ମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଯଜନ ଯାଜନ ଇଷ୍ଟବୃତ୍ତି ଇଏ ଯୁଗର ଯେ ରଖିଗଲେ, ଏବଂ ସେ ଇଷ୍ଟବୃତ୍ତି ମୋତେ ଦିଅ ଭଲ ପାଅ, ଆହୁରି ଯେଉଁ ରଖିଗଲେ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ପରମ୍ପରା ଆମମାନଙ୍କ ଭିତରେ, ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଭିତରେ ସେ ଲୀଳା କରୁଥିଲେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ବଡ଼ଦା, ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ବଡ଼ଦାଙ୍କ ଭିତରେ ପରମ ପୂଜ ଶ୍ରୀ ଦାଦା ଏବଂ ଭାୟଦା, ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଦାଦା ଏବେ ଯାହା ଯାହା ପଠାଉଛନ୍ତି, ଏବଂ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ସେଇ ଭାବରେ ଇନଭଲ୍ଭ ହେବା ଯେ ଇଷ୍ଟ ଗୁରୁ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗୁରୁ ବଂଶଧର, ଏବଂ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଦାଦାଙ୍କୁ ଏଇ ବୟସରେ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା, ଏବଂ ସେ ଆହୁରି ଦୀର୍ଘା ହୋଇ ଆମମାନଙ୍କୁ ସେଇ ଭଲ ଭାବରେ ସେଇ ଠାକୁରଙ୍କ କଥା ଏଇ ଭାବରେ କହି ଚାଲନ୍ତୁ, ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ କରୋନା ମହାମାରୀ ସମୟ ଆସିଛି ଆମମାନେ ଇଏ ମାଧ୍ୟମରେ ଯୋଗାଯୋଗ ହେଇପାରୁନେ, ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଦାଦା କହୁଛନ୍ତି ଆ ପରେ ଯେକି ସେଇ ବର୍ଷା ଏବଂ ଘଡ଼ଘଡ଼ି ଅନ୍ଧାର ପରେ ଫେର ଆଲୋକ ଆସେ, ଆ ପରେ ସେଇ ଭଲ ସମୟ ଆସିବ, ଏବଂ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କୁ ନେଇକିରି ଏବଂ ଭଲରେ ରହିବା, ଭଲରେ ଚାଲିବା, ଏବଂ ଆମର ତେଲଣ ସଂସାର ଭିତରେ ଏବଂ ଯେତେ କମ୍ ଭିତରେ ଯୋଉଟା ଆମମାନେ କମ୍ରେ ଯେତେ ଆଡଜଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ହେବା, ଏବଂ ଯେତେ କମ୍ରେ ମିତବ୍ୟୟ ହେବା, ଏବଂ ସେଇ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ମା ମାନଙ୍କୁ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଝିଅମାନଙ୍କୁ ଏବଂ ପୁଅମାନଙ୍କୁ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁ, ଏବଂ କେମିତି ପୁଅ ସହିତ କଥା କହିବାକୁ ପଡିବ, ଯୋଉଟା ବାୟଦା ବିଭିନ୍ନ କର୍ମୀ ସମ୍ମିଳନୀରେ କହିଥିଲେ ଯେ ଏକ ସାଙ୍ଗରେ ଯିଏ ଯାହା ଯିଏ ଯାହା ଦିନରେ କରୁଛ ରାତି ଭୋଜନ ଏକ ସାଙ୍ଗରେ କରିବ, କିନ୍ତୁ ସେଇ ସୁଯୋଗ ଆସିଲା ଏଇ ମହାମାରୀ କରୋନା ପରେ, ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ 5-6 ମାସ ହେଲା ସେ ଆମର ଫ୍ୟାମିଲି ଭିତରେ ରହିଛେ ଏବଂ ଇଏ ଭିତରେ ରହିଛେ, ଆମେ ପରସ୍ପରକୁ ଭଲ ପାଉଛେ, ପରସ୍ପରକୁ ଇଏ କରିବା, ଏବଂ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ଚାଲିବା, ଏବଂ ମୁଁ ଏଇ ଯଦି ଏଇ ଓଡ଼ିଆ କଥା କଣ କହୁଛି, ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ସ୍ୱସ୍ତି ଆଉଆ ଭୟ ନାହିଁ ତୋର ଭୟ ନାହିଁ, ଇଷ୍ଟାର୍ଥ ଯେ ପ୍ରାଣ କରେ ତା କ୍ଷୟ ନାହିଁ ତାର କ୍ଷୟ ନାହିଁ, ଏଇ ଯାହା କଥା କହିଲି ଆପଣ ମାନେ କିଏ ବୁଝିଲେ ଏବଂ ଯଦି ବୁଝନ୍ତି ଏବଂ ସେଇ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଦୟା କରୁଣା, ମୁଁ ତ ଗୋଟେ ନଗଣ୍ୟ ଲୋକ, ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ବଡ଼ଦା ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଦାଦା ବାୟଦାଙ୍କ ଦୟାରେ ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ କହିଲି, ଏବଂ ଆ ପରେ ଆମର ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ହିସାବରେ ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି, ସେ ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ ଯେତେବେଳେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଥିଲେ ଏବଂ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ସେ ଯାଇଥିଲେ ମାଲେସିଆ, ଏବଂ ସେଇ ସମୟରୁ ଏବଂ ଥିଲା ଆକାଶ ମାତେ ଏ ଯୋଉ ଦାଦା ସେଇ ବଡ଼ ଉତ୍ସବ କରେଇଲେ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଏବଂ ଶିଲିଗୁଡ଼ିରେ କରେଇଥିଲେ, ସେଇ ସମୟରେ ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ ସହିତ ଫେର ଦେଖା ହେଲା, ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଦେଖା ହୁଏ, ଏବଂ ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ ସାଙ୍ଗରେ କଥା ହେଲା, ଏବଂ ସେ ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ ସାଙ୍ଗରେ କଥା ହେଇ ମୁଁ ଆଉ ଆମର ଜଣେ କଳିଙ୍ଗ ରଥ ଭାଇ ଯାଇଥିଲୁ, ଏବଂ ବିଜୟ ଭାଇ ଆମକୁ ସେଇ ମାଲେସିଆରେ ବି ସେ ହୋଟେଲରେ ରଖିବା ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିଥିଲେ, ଆଉ ସେ ଗୋପବନ୍ଧୁ ଭାଇ, ଏବଂ ଆମେ ତାପରେ ଯାଇ ଗୋଲେଖ ଭାଇ ଘରେ ବି ରହିଥିଲୁ, ଏ ପିଣ୍ଟୁ ଭାଇ ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ସିଙ୍ଗାପୁରରୁ ଏବଂ ମାଲେସିଆର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗୁରୁ ଭାଇ ଓ ମା ମାନେ ଏବଂ ସମସ୍ତେ ଆହୁରି ଆହୁରି ଯିଏ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଯିଏ ଜନ୍ମ ମାସ ଚାଲିଛି ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ବଡ ମାଙ୍କର ଜନ୍ମ ମାସ ଗଲା, ଏବଂ ସମସ୍ତେ ସୁଖ ଶାନ୍ତି ଆନନ୍ଦରେ ରୁହନ୍ତୁ, ଏବଂ ଆମ ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ପରମ ପିତାଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛି, ଏବଂ ଆ ପରେ ଆମର ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ କୁହନ୍ତୁ, ମୁଁ ଏତିକି କହି ବିଦା ହଉଛି, ବନ୍ଦେ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ସ୍ୱସ୍ତି ଆଗୁଆ ଭୟ ନାହିଁ ତାର ଭୟ ନାହିଁ, ଇଷ୍ଟାର୍ଥ ଯେ ପ୍ରାଣ କରିଦା କ୍ଷୟ ନାହିଁ ତାର କ୍ଷୟ ନାହିଁ, ବନ୍ଦେ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଭାଇ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଅଭୟଦା ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଆରେ ଆର ସମୟ ଥିଲ ତ କି କହିଲେନ ଠିକ ଅଛି ଅନେକ ସମୟ ଛିଲ।
ଆମ ଇଣ୍ଡିଆ ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା ହେଇଯିବ ତ କହିଲି ବୈଦ୍ୟନାଥ ଭାଇ କହିବ ଜୟ ଗୁରୁ ବୈଦ୍ୟଦା ଜୟ ଗୁରୁ ବୈଦ୍ୟଦା ବୈଦ୍ୟଦା হ্যাঁ বৈদ্যদা হ্যাঁ হ্যাঁ বিশ্বরঞ্জন দা বৈদ্যদাকে বলাই দাদা জয় গুরু বিশ্বরঞ্জন ভাই জয় গুরু জয় গুরু জয় গুরু জয় গুরু ভাই আচ্ছা আমি মানে মানে আজ ভিডিও অন নহি কর রহা হুঁ হ্যাঁ এসে মি মতলব অডিও মে হি বল রহা হুঁ বৈদ্যদা আপনার প্রার্থনা টাইমে তো অনেক সময় আছে, আপনি কভার করে নিন। অবৈধ তো ছেড়ে দিয়েছেন, তো আপনি কভার করে নিন। জয় গুরু। মানে নাই মানে জাস্ট আর মানে 5 মিনিট আমি বলতে পারবো। হ্যাঁ 26 হয়েছে, তো 26 হয়েছে, আমাকে তো ছাড়তে হবে। আমি জাস্ট 5 7 মিনিট আমি বলে আমি ছেড়ে দিচ্ছি। ওকে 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 ঠিক আছে। আজ হাম লোগ সবই সিঙ্গাপুর মে শামিল হুয়ে হ্যায় সৎসঙ্গ মে, মানে সবসে পহলে হামারে প্রিয় অভয় ভাই কা मतलब हार्दिक अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने हमको यहाँ पे समय दिया है। अभय भाई जो है ठाकुर जी के अनन्य भक्त हैं, उन्होंने अपना सारा जीवन ठाकुर जी के श्री चरणों में उन्होंने मतलब समर्पित किया है। जो श्रद्धेय विनायक दा बोलते हैं, जो हम लोग विनायक दा के मुंह से हम जब सुनते हैं कि श्री आचार्य देव श्री बरदा उन्होंने हमको हमेशा दिखाया है कि हम लोग ठाकुर जी का कुत्ता होने का हम लोग कोशिश करेंगे। एक कुत्ता और बिल्ली में जो तफात है कि बिल्ली को हमेशा पुचकारना पड़ता है अपने साथ में रखने के लिए, पर कुत्ता जो है अपने प्रभु के लिए चुपचाप बैठा रहता है। इस सेंस में बैठा रहता है कि प्रभु जब मुझे बोलेंगे, प्रभु मुझे देखें या ना देखें, मुझे वो पुचकारें या ना पुचकारें, मुझे वो दुलार करें या ना करें, मैं हमेशा उनके आदेश पालन के लिए तैयार रहता हूं। इसीलिए वो कुत्ते का उदाहरण दिया गया है। हम लोगों को ठीक वैसा ही रहना पड़ेगा कि हम लोग प्रभु के तरफ देख के हमेशा हर अवस्था में उनका आदेश पालन करने के लिए तैयार रहेंगे, अपना सर्वस्व देकर। और हमारे अभय भाई जो हैं ठीक उसका ही पराकाष्ठा है। उन्होंने अपना सारा जीवन ठाकुर जी को समर्पित किया है। उन्होंने तन मन धन देकर उन्होंने ठाकुर जी को मतलब अपने जीवन में और अपने परिवेश में प्रतिष्ठित करने का प्रयत्न किया है। इसीलिए हम लोग हमेशा अभय भाई के पीछे या उनके जैसे विनायक दा है, अभय भाई हैं या प्रताप भाई हैं, या फिर इस तरफ अगर आप आएंगे तो ब्रजो गुरुदा है, संजीव मंडल दा है, इन लोग को देख करके हम लोग सीखने का प्रयत्न करते हैं। जो कि अभय भाई ने कहा कि अभय भाई का कहने का मुख्य सार यही था कि जिसने भी ठाकुर जी को अपने सर पे लिया है उसका ना कभी क्षति होगा और ना ही उसको कभी डरना चाहिए। उनका किसी भी हालत में उनका कुछ क्षति होने वाला नहीं है और किसी भी हालत में उनको डरने का जरूरत नहीं है, क्योंकि जो अपने आप को सर्वस्व रूप से ठाकुर जी के श्री चरणों में समर्पण करते हैं उनको और घूम के देखने का जरूरत नहीं पड़ता है। क्योंकि अगर वे स्वयं भगवान है तो वो हमेशा हमें हमारा रक्षा करते हैं या हमें अपना रास्ता दिखाते हैं। ठाकुर जी से पूछा गया था एक बार कि ठाकुर जी आप तो भगवान हैं, आप तो सिर्फ जिन्होंने दीक्षा लिया है उनके ही भगवान नहीं है, जिन्होंने दीक्षा नहीं लिया है आप तो उनके भी भगवान हैं, तो आप क्या सबको बराबर रूप से मतलब ये करते हैं कि मतलब सबको बराबर रूप से आप प्रेम करते हैं, डू यू लव देम इक्वली? तब ठाकुर जी ने कहा था कि इक्वली नहीं, इट शुड बी इक्विटेबली, कि मैं सबको इक्विटेबली सबको प्यार करता हूं। इक्विटेबली का अर्थ क्या है कि मैं जैसा उनको प्रेम करूंगा वो उनका प्रेम भी ठीक उतना ही आएगा। जो एक जो कहावत है कि ईश्वर जो है वो आदर्श है, उसमें हमको अपना ही प्रतिबिंब दिखता है, तो मैं जितना उनके प्रति सरेंडर रहूंगा वो भी मुझे उतना ही मुझे अपने जीवन में अपना जो है अपने सर्वस्व मेरे ऊपर उसका फिर निछावर करेंगे, मेरा प्रेम उसी तरह से निछावर वापस आएगा मेरे पास। हमको उनका दया इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि हम लोग अपने आप को समर्पण नहीं करते हैं। मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ अभय भाई का जीवन का, बहुत पुरानी बात है। एक बार पूजनीय बिंकी दा कहीं जा रहे थे, तो कहीं जा रहे थे कुछ एक चेकिंग वगैरह चल रहा था, तो रास्ते में तो कई बार चेकिंग होते रहता है ना, मजिस्ट्रेट चेकिंग ये सब चीज हो सकता है। तो उसने जो है जो सामने एक जो बड़ा पुलिस ऑफिसर था, मजिस्ट्रेट चेकिंग कुछ हो रहा था, कुछ एक गाड़ी का कागजात वगैरह चेकिंग हो रहा था, तो उसको लेकर के उसने बिंकीदा का गाड़ी रोक दिया।
जैसे ही बिंकी दा का गाड़ी उसने रोक दिया, अभय भाई जो है महान भक्त है, उन्होंने आओ देखा ना ताओ, वो सीधा नीचे उतर गए और वो जो डीएसपी या एसपी रैंक का आदमी था उसका सीधा गर्दन पकड़ के उसको एकदम लेके आते हैं। बोले पुरुषोत्तम को गाड़ी अटकाउ छो, प्रणाम करो बेटी। बोले पुरुषोत्तम का गाड़ी रोक रहे हो, यही में प्रणाम करो। अभय भाई का इतना इम्पैक्ट था कि वो जो डीएसपी रैंक का आदमी था उसने अभय भाई का उसमें कभी भी केयर नहीं किया, वो सामने सामने आके इमीडिएटली उसने बिंकी दादा को प्रणाम किया। देखिए ये बोल देना बहुत आसान है, आज मैं बहुत आसानी से बोल रहा हूं, कितना आपके पुरुषोत्तम के प्रति कमिटमेंट होना चाहिए कि आप कितने अपने आप को उनके प्रति निछावर करके रखते हैं, कितना विश्वास करके रखते हैं, इसीलिए आप में उतना शक्ति पैदा होता है, उतना साहस पैदा होता है। तो ये जो है ये है एक तरीके का जो कि हमारे जीवन में काम करके चलने से, तब हमको वो जो अभय भाई बार बार एक ही बात बोल रहे थे कि अगर हम भगवान को मान के चलेंगे तो हमको ना भय है ना ही हमारा क्षय है, हमारा क्षय भी नहीं होगा और हमको किसी चीज से भय करने का भी जरूरत नहीं है। यही है आज हम लोग ने अभय भाई के मुंह से हम लोग ने श्रीमुख निश्चित वाणी हम लोग ने सुना है। ये सुनने का बहुत भाग्य का चीज है, एक जो ठाकुर जी का जो है कि भक्त तो देखे हम भगवान को पहचानते हैं, आज जो राम से ज्यादा हनुमान का जो पूजा होता है, क्यों? हनुमान जो है उन्होंने हमको दिखाया है कि भगवान को कैसे प्रेम करना है ना। ये जो भक्त भगवान का अपूर्व मिलन है, इसी के माध्यम से हमको भगवान का स्वरूप को नजर आता है। तो इसीलिए हम लोग जो है अपने साथ में बीच में हमारे बीच में बहुत ऐसे बड़े बड़े भक्त हैं जिनके चलन के माध्यम से, जिनके कथनी के माध्यम से, जिनके करने के माध्यम से हम समझ सकते हैं कितना दूर तक जाया जा सकता है। कम से कम मैं अभय भाई को देख के यह समझ सकता हूँ कि मैं कितना दूर तक मेरा जाना बाकी है अभी भी, कि मैं कितना दूर तक अपने आप को श्री श्री ठाकुर के श्री चरणों में न्योछावर कर सकता हूँ, क्योंकि उतना जो हिम्मत है अभी तक मेरे में मुझ में कम से कम आया नहीं है कि जैसे कि उन्होंने अपना सारा जीवन ठाकुर जी के श्री चरणों में न्योछावर कर दिया है। और देखिए क्योंकि उन्होंने न्योछावर कर दिया है इसलिए आज वो उस पोजीशन में है जहां पर कि बड़े बड़े लोग अभय भाई के सामने आके हाथ जोड़ के खड़े रहते हैं। आज बड़ा बड़ा जो पॉलिटिशियन जिनके सामने जाके बाकी सब लोग हाथ जोड़ के खड़े रहते हैं, उन लोग अभय भाई के सामने आके थोड़ा सा दादा का दर्शन के लिए, बाबा दादा का दर्शन के लिए अभय भाई के सामने आके हाथ जोड़ करके खड़े रहते हैं। ये ठाकुर जी का दया है कि आप जैसे जैसे उनके उनके चरणों में जाएंगे वैसे वैसे वो आपके सर पे आके बैठते हैं और उसी से आपका जो फिगर जो है काफी मैग्निफाई हो जाता है। इसीलिए हमारे जीवन का एक ही उद्देश्य है कि हम लोगों को हमेशा ठाकुर जी को प्रेम करना है। हम जितना ठाकुर जी को प्रगाढ़ रूप से प्रेम करेंगे उतना ही हमारे जीवन में वो प्रस्फुटित होके रहेंगे और जितना ही वो प्रस्फुटित होके रहेंगे वो उतना ही हमारे जीवन में मुख्य होके रहेंगे और जितना मुख्य होके रहेंगे उतना ही हमारे जीवन में उन्नति और अग्रसर वो आगे आगे बढ़ता रहेगा। वो जो कहते हैं कि एक्सेलरेशन ऑफ अवर बीइंग एंड बिकमिंग, वो ठाकुर जी रहने से ही हमारे जीवन में होगा। जो भी हो मेरे यहाँ भी प्रार्थना का समय है, अभी और 3.5 मिनट बचा हुआ है, मैं और अपना वक्तव्य दीर्घायित नहीं कर रहा हूँ। सत्संग आप लोग कंटिन्यू कीजिए, मेरा 5:37 पे प्रार्थना है, अभी 5:34 होने जा रहा है, 5:33½ हो गया है, तो मैं रखता हूँ। जय गुरु। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। जय गुरु। वंदे पुरुषोत्तम। अबे भाई जय गुरु, मु रखुचि, हमर एठी प्रार्थना टाइम हेइ जइबो भाई। आपनको रहि जइबो, हमर भी हबो। वैद्यनाथ भाई जय गुरु। आ गया आ गया आ गया। जय गुरु। आ गया जय गुरु। मु रखुचि आ गया। हां 42 मौजारे भी भलो होला, आउ दिने आसी भी। जय गुरु। आ गया आ गया आ गया। जय गुरु। जय गुरु। जय गुरु। मु रखुचि। जय गुरु। पिंटू दा अभी गान करेंगे और क्या करेंगे नेक्स्ट? अभी आप बोलिए क्या करना है आप आज हमारे सत्संग का। अभी गोलक भाई को गान करने के लिए बोलेंगे। हाँ बोलिए, आप जो सब करके बोलेंगे माने वैसा ही होगा। आप क्या गोलक भाई के गाने गाइए। अच्छा एक एनर्जेटिक गाना। हाँ हाँ कुछ एनर्जेटिक गाना। गाना गाना नहीं गाना हारमोनियम नहीं है दादा मेरे पास, अभी उसको निकालना पड़ेगा। देन कौन पिंटू दा गाएंगे? देन पिंटू दा का अच्छा सा गाना गाएंगे। हमको गाना है क्या आज? हाँ गाना गाइए। हारमोनियम है आपके पास राइट?
Thank you.
जय गुरु पिंटदा, आगे जय गुरु, जय गुरु। अभी क्या करेंगे, अभी ध्वनि देंगे और कुछ आलोचना करेंगे? कुछ उस तो अभी तो हो गया और गोलोकदा तो मना किया, ठीक ध्वनि दे देते हैं, ध्वनि ध्वनि दे दीजिए। ज्यादा तो कोई नहीं है, तो बिजंदा किधर है, चला गया क्या? बिजंदा नहीं है, ठीक है, गोलोकदा ध्वनि दीजिए। हाँ, गोलकदा को बोलिए, विश्वनाथ दा गोलकदा को बोलिए ध्वनि देने के लिए। गोलकदा, हाँ सॉरी, म्यूट ध्वनि दीजिए। हाँ, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी की जय, परम आराध्य जगत जननी श्री श्री वर्मा की जय, युगाचार्य श्री श्री वर्धा की जय, प्रधानाचार्य देव श्री श्री दादा की जय, सत्संग की जय, धर्म की जय, आर्य सृष्टि की जय, पिता माता की जय, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, वंदे पुरुषोत्तमं, परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी की जय, जय गुरु, जय गुरु।